हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमारे पास है TVS इलेक्ट्रॉनिक्स का TVS गोल्ड कीबोर्ड। दोस्तों, ये एक बहुत ही शानदार कीबोर्ड है। जो लोग काफ़ी टाइपिंग वर्क करते हैं वो लोग जानते हैं इस कीबोर्ड की कितनी खूबियां हैं। वो कोई और कीबोर्ड पसंद ही नहीं करते। तो क्या खास है इस कीबोर्ड में, चलिए देखते हैं। मैंने इसे अमेज़ोन से परचेज़ किया है करीब 2900 रुपये में। और ये कीबोर्ड देखने में देखिए बिल्कुल प्लेन है, पूरी तरह से ब्लैक है, कोई स्टाइल नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। तो इसको अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स के अंदर ज़्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ एक कीबोर्ड है और एक ये कार्ड है, वारंटी कार्ड कह सकते हैं इसे। तो कीबोर्ड को पन्नी में से निकाल लेते हैं। सिर्फ एक पॉलीपैक में है ये। USB कीबोर्ड है। बॉक्स को हटाते हैं और देखते हैं कीबोर्ड को। देखिए पूरी तरह से ब्लैक है। यहाँ पर लिखा है TVS गोल्ड भारत, क्योंकि इंडियन कीबोर्ड है। और ये USB केबल, करीब 1 मीटर 1.5 मीटर लंबी केबल है। अच्छी क्वालिटी है, काफ़ी थिक केबल है। और कीबोर्ड भी देखिए मैट फिनिश में है। मैट फिनिश है इसमें, ब्लैक, जिससे आपको कोई फिंगरप्रिंट वगैरह इस पर नहीं आएंगे। पीछे से भी मैट फिनिश वही सेम। और यहाँ पर ये इसके स्टैंड्स हैं, जिससे आप कीबोर्ड को थोड़ा सा टिल्ट कर सकते हैं, टाइप करना थोड़ा इजी हो जाता है। दोस्तों, इस कीबोर्ड में हमें मैकेनिकल कीज़ मिलती हैं। मैकेनिकल कीज़ में क्या होता है कि अगर आपका कोई बटन एक ख़राब भी हो गया तो आप उसको चेंज करा सकते हैं। सर्विस सेंटर में वो बटन चेंज हो जाता है। और देखिए किस तरह की आवाज़ आती है इसमें। मेम्ब्रेन की नहीं है ये। इस तरह के कीबोर्ड की ज़रूरत आपको तब पड़ती है दोस्तों, जब आप काफ़ी टाइपिंग वर्क करते हैं और आप उनके हाथों पर से बिल्कुल भी स्ट्रेन नहीं पड़ता। बहुत ही सॉफ्ट कीज़ होती हैं, बहुत ही अच्छे से काम करती हैं। फेदर टच कीज़ हैं और इसमें दोनों साइड विंडो की है। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। अगर आपको ये पसंद है और आप इसे परचेज़ करना चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा आपके लिए। आप चाहें तो अमेज़ोन पर जाकर इसके फीचर्स वगैरह देख सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, इस तरह की वीडियोस देखना आप पसंद करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।